वैसी मैं कॉंप्लिमेंटर एक कविता देता हूँ अगर अच्छी लगे तो आप तालिसों सवागत कर दें आओ एक तरफा मोहबत के किस्से आज मैं तुम्हें सुनाता हूँ वो मुझे दोबारा मुढकर भी नहीं देखती और मैं हर पल हर वक्त हरो सिर्फ उसी को चाहता हूँ हाँ मैं जान चुका हूँ शाहन में उनकी मोहबत के काबिल नहीं मगर मेरे दोस्त याद रखना प्यार वही मुकमल है जो चाहकर भी होता हासिल नहीं अब मैं अपनी कविता शुरू करता हूँ उससे वेला थोड़ी बैक स्टोरी होता दो कि मैंने क्यों लिखी है जिन्दगी के बहुत सत्य है कि सबको एक नएक दिन जाना है तो एक दिन मैं ऐसी घर पर बैठा था और एक उमर आपकी भी आई होगी या आने वाली होगी करना मेरी कविता तो कविता का शीर्चक है सफेद बाल और फटे लिबाज उन दोनों के बाल अब सफेद हो रहे हैं आखों में भी अब कुछ धुन्दला पंसा आ रहा है पहले तो खूब घूमने का शौकिन हुआ करता था मैं मगर अब उन्हें छोड़कर पढ़ने जाने कभी मन सा जा रहा है पापा के पैर एक बार और छूलू क्या मा को गले से लगा लू क्या छोड़ दू क्या गूमना फिरना और घर का बोच कंदों पर उठालू क्या कम से कम एक बार तो इन दोनों को इनकी पसंद की चीज खरीद कर दूं काश मुझे बगमान बस एक बार जिससे कम से कम मैंन की बिमारी ही टीक कर दूं ये दोनों बुढ़्ड़ा बुढ़्टी सबेरे नीन ख़डाब कर काम में रात को देर से सोते है हमारे माबाप सभी जिम्मेदारियों में पहले तो अपना बच्पन और फिर हमारे पीछे अपनी जवानी भी खोते हैं क्या उनका मन नहीं होता कि आज की सर्थ सुबा एक जपकी से और खिल जाती क्या वो नहीं सोचते होंगे कि दादा दादी नाना नानी की उनको एक थपकी सी और मिल जाती आखिर कौन करेगा मेरा इंतिजार किसके लिए लोटूंगा भले ही देव से घर में कौन मुझे जबरजस्ती एक रोटी और किलाएगा और किसका अपनी जिद के लिए खाऊंगा सर में हर दिन चला तो ज़रूर जाता हूँ किसी ना किसी भाने से बाहर में मगर हर राद नीन थोड़ी कम ही आती है मुझे इन दोनों को खो देने के डर से सुनो तुम मेरी उम्र आदी कर दो या फिर जल्दी से मेरी शादी कर दो मैं इनकी बहू दोनों इनकी खूब सेवा करेंगे देख लूंगो आखरी आखरी बार पापा को सूट पैन चुट गोड़ी के आगे नाचता हुआ और फिर जल्दी से मेरी मा को दादी कर दो हाँ घर पर नहीं टिकते कदम मेरे माना आजकर ब्रंच भी बाहर करता हूँ हो जाती है अजार गलतियां करने में मदद तुमारी चार मगर ममी बापा मैं आप दोनों से बेहर प्यार करता हूँ जाते जाते में आखरी पंक्तिया बढ़ूँगा वो हस्ता बाप भी किसी तकलीफ में होगा और वो मुस्कराती मा भी किसी बात पर खूब रोती है ये जिन्दगी किसी भी तरह की नफरत के लिए बेहर छोटी है मेरे दोस्त दन्या बाप